सांस की तकलीफ, सीने की जकड़न और बार बार खांसी में अब नेचुरल केयर जरूरी है। कीवा स्वाशिनी सिरप पावरफुल ट्रिपल एक्शन फॉर्मूला के साथ। पहला एक्शन नेचुरल एंटीबायोटिक, गिलोय, तुलसी, चिरायता जैसे हर्ब्स एंटीबॉडी बढ़ाएं, वायरस से लड़े और इन्फेक्शन से बचाव करें। दूसरा एक्शन नेचुरल एंटीस्पास्मोडिक, वासा, कंठकारी, मुलेठी, सीने और नाक की जकड़न घटाए, सांस लेने में आसानी दिलाए। तीसरा एक्शन इम्यूनिटी बूस्टर, आंवला, हल्दी, काली मिर्च इम्यूनिटी मजबूत करे, सर्दी, खांसी और अस्थमा अटैक में सहायक। खांसी, जुकाम, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, गले की खराश और साइनस में असरदार। बलगम निकाले, सूजन कम करे और फेफड़ों को बनाए हेल्दी। कीवा स्वाशिनी सिरप, हर सांस में राहत नेचर की ताकत के साथ।